नमस्कार दोस्तों, जायका रसोई विद नीना में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज आपको नव वर्ष की शुभकामनाएं देते हुए मैं कुछ मीठा बनाऊंगी। तो मीठे से शुरुआत करेंगे और मैं आपके सामने बेसन केसर की लिप्सी बनाऊंगी, जो अक्सर माँ सर्दियों में बना के हम बच्चों को खिलाती थी और पिलाती थी। ये बहुत ही फायदेमंद है। शुरू करने से पहले मैं आपको झटपट से सामग्री बता देती हूँ, पर मैं इससे पहले आपको ये बता दूं कि आप प्लीज मेरे चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कीजिए ताकि अपकमिंग वीडियोस आप तक पहुंच सके और बेल आइकन को दबाकर सबसे पहले वीडियो भी पाइए। काजू, किशमिश, अखरोट और बादाम का प्रयोग कर रही हूँ मैं थोड़ा जायके के लिए। बेसन और चीनी इसके मेन सामग्री है। इलायची पाउडर का प्रयोग करेंगे और केसर। घी का प्रयोग करेंगे, दालचीनी और सौंठ का भी थोड़ा प्रयोग करेंगे। 1 कप दूध मैंने लिया है केसर वाला। चम्मच घी डाल के जो भी मेवा आप प्रयोग करना चाहते हैं लिप्सी में, जो पसंद करते हैं वो आप भून लीजिए हल्का सा। थोड़ा सा मैंने काजू लिया है, थोड़ा बादाम, थोड़ी किशमिश और थोड़ा अखरोट के दाने। अब इसे निकाल लेंगे। मैंने वो 1 जन के लिए ली है और ये लिप्सी जो होती है बहुत गर्म होती है तासीर में। सारा कफ और जितना भी जुकाम खांसी कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो भी ठीक कर देती है। तो आप इसे जरूर बनाइए और बच्चों को दीजिए, सर्दी बहुत है। तो हम शुरू करते हैं। बेसन हम डालेंगे पहले सिर्फ 2 चम्मच। देसी घी ले लेंगे, देसी घी 2 चम्मच और 2 चम्मच ही बेसन का लेंगे, प्रयोग करेंगे। बेसन को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि वो डार्क ब्राउन ना हो जाए और उसमें से एक अच्छी सी खुशबू ना आने लग जाए, और धीमी आंच पर भूनेंगे। ये बात आप ध्यान रखिए कि इसको तेज आंच पे नहीं भूनी है। देखिए अब इसका कलर ब्राउन हो गया। गैस को हल्का ही रहने देंगे और हम धीरे धीरे सामग्री डालेंगे। सबसे पहले हम चीनी डालेंगे। चीनी जैसे अगर 2 चम्मच लिप्सी बन रही है, बेसन है, तो 4 चम्मच से लेके 5 चम्मच तक हम चीनी डालेंगे, क्योंकि चीनी थोड़ा मीठा करेगी और जब हम दूध डालेंगे तो ये थोड़ा पतला भी हो जाएगा। अब हम दूध डालेंगे केसर वाला। केसर थोड़ा सा भिगो के रखा था मैंने और कोसा दूध था। 1 कप दूध के करीब लिप्सी में डलेगा। चुटकी भर दालचीनी डालेंगे। अगर आपके पास दालचीनी नहीं है तो आप जायफल का पाउडर का भी प्रयोग कर सकते हैं। 1 चुटकी और थोड़ी सी सौंठ डालेंगे। 1 चुटकी ही सौंठ डालेंगे, ज्यादा नहीं आएंगे। इसे मिक्स करेंगे और इसे उबलने देंगे। इलायची पाउडर 4 इलायची का मतलब समझ लीजिए पाउडर बना के वो डाल देंगे। और ध्यान रखेंगे हिलाते हुए कि लम्स नहीं होने चाहिए, क्योंकि बेसन में लम्स पड़ जाते हैं। तो आप ध्यान रखिएगा कि गुठलियां या कोई लम्स ना हो। अब देखिए ये लिप्सी पूरी तैयार है, गाढ़ी हो गई है। हम गैस बंद कर देंगे और हमारी केसर वाली लिप्सी तैयार है। और हम इसे सर्व करने के लिए डालेंगे इसमें एक बाउल में। गरम गरम ही ये लिप्सी पी जाती है और उनके हमने रखा है, अगर आप चाहते हैं तो। इस तरह से तैयार है ये बेसन की केसर वाली लिप्सी। आप इसे जरूर ट्राई कीजिएगा और अपने बच्चों को, बड़ों को, सबको खिलाइए। मैं विदा लेती हूँ। जायका रसोई में नीना के साथ फिर मिलेंगे एक नई डिश के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, टाटा बाय।